उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत होंगे, मैं भी खैर खैरियत। तो आज मंडी में आए हैं और मंडी में जो हब्स है ना इस टाइम, और जो जितना शोर है, और मैं शोर में पता नहीं मेरी आवाज़ आपको सही आती कि नहीं आती। इस टाइम मैं मंडी आया हूँ और कुर्बानी के लिए जानवर लेना है। इन व्यापारियों से जानवर लेना बहुत ही जो है ना इस टाइम एक मुश्किल काम में पड़े हुए हैं। और जानवर मैं आपको दिखाता हूँ और बहुत खूबसूरत जानवर है। जैसे एक आपको इस खूबसूरत किस्म का जानवर दिखाता हूँ। हाँ जी भाईजान, कितने पैसे मांग रहे हैं? 1.5 लाख रुपया भाई। कितने? 1.5। तो आपने सुना कि इस जानवर का रेट माशाल्लाह खूबसूरत बहुत है। इनकी मर्जी होती है जितने भी ये पैसे मांगे। बहरहाल हमने अपनी हैसियत के मुताबिक, हर बंदा अपनी हैसियत के मुताबिक कुर्बानी करता है। तो 1.5 लाख रुपये जानवर का मांगा है, तो हम अपने लिए जानवर खरीदेंगे। देखेंगे कि वो जानवर कैसे और कब और किस तरह अल्लाह मियाँ हमें दिलाता है। तो आए आपको पूरी मार्केट का सर्वे करवाते हैं, देखते हैं कि मार्केट में किस किस किस्म के और कहाँ से लोग जानवर लेके आए। नाज़रीन, ये एक जानवर खड़ा हुआ है माशाल्लाह। अब इनके भाई से बात करेंगे। भाई आप कहाँ से हैं? लाहौर का किस जगह से? अच्छा। तो मुझे आप ये बात बताएं कि मंडी के अंदर जो इतना रेट बढ़ा हुआ है जानवरों का, इसकी खास वजह क्या है? आप कितने पैसे मांग रहे हैं? 1,20,000 रुपये मांग रहे हैं। 1,20,000 का मतलब है इनकी ज़ुबान में, यहाँ पर मंडी में जो बोलते हैं उसको बोलते हैं कॉपी से ऊपर रेट होगा जी जानवर का। कॉपी का मतलब है 1 लाख रुपया। और अगर 1 लाख रुपए से आप ऊपर जाते हैं तो फिर आपकी बात बनती है। मतलब कि आप ये देखें, क्या ये जानवर देखें, माशाल्लाह जानवर सारी खूबसूरत होते हैं। अगर आप दिखाएं ये जानवर, आप ये जानवर देखें, तकरीबन मेरे कद काट का जानवर है और 1.5 लाख रुपया ये कह रहे हैं। काफ़ी से ऊपर की बात कर रहे हैं। और 1,20,000 रुपये की अगर बात करें, मतलब मेरी समझ में नहीं आता। चलाएँ आपको और खिलाते हैं। डील डोल वाले ये जो आप जानवर बैठा है, ये तकरीबन इतना बड़ा जानवर है। और बस मैं आपको क्या बताऊं, इतने खूबसूरत ये शाहपुर कांजरा की मंडी है और इस मंडी में बहुत खूबसूरत जानवर आते हैं और बहुत खूबसूरत रेट भी होता है। ये आप जैसा कि आप देख रहे हैं, इस वक्त एहसन मंडी से ना तकरीबन आध में आकर एहसन साहब की बोकी गिरी है और एहसन साहब एक कंटीन का मुआयना कर रहे हैं कि आया कि कोई कंटीन पे भी रेट वैसे तो नहीं है जैसे जानवरों के रेट बढ़े हैं। एहसन साहब क्या कहेंगे आप? ये हमारे कैमरामैन कमेंट्री कर रहे हैं और इनको आइडिया नहीं है कि मंडी में इस वक्त फिरने से क्या होता है, जबकि ये खुद भी फिर रहे हैं साथ। मजाक उड़ा लें, कोई बात नहीं, उड़ाएं मजाक। ओके फिर साहब, कैसा फील कर रहे हैं आप मंडी में आके? बहुत अच्छा। ऐसा फील करे कि भतीजी की भतीजी बाहर आई हुई है। यार गर्म बोतल, आपने भी गर्म बोतल पी ली? व्यूअर्स, और फाइनली फिर हमने जानवर जो है ना देखें और जानवर परचेज कर लिया। मंडी के कोई हालात नहीं थे। मैं आपको मैं बताऊं कि मंडी के अंदर जो है ना बहुत हाई रेट है और वही भी एक नारा चल रहा है कि खान साहब ने रेट किया हुआ या खान साहब की हुकूमत में ये जो है ना ये रेट है। तो उससे हटके चलें, कुर्बानी तो करनी है। खान साहब हो या जो उनसे मर्जी, खान साहब को कुर्बानी तो करनी है और अल्लाह मियाँ जो है ना मदद करता है और इस तरह जानवर लेने के लिए। तो ये जानवर मैंने लिया है, आपको दिखाएंगे।